महाराष्ट्र नंबर वन टीवी चैनल आवाज टीवी आवाज अपने सर्वंसा स्पीच में भी बताया कि ये जो जो पांच कंदिल का जो मामला है उसमें सिर्फ मुसलमान भाई नहीं बल्कि कई हिंदू भाई भी बेरोजगार हो चुके हैं और ये जो आमदार है हालिया जो आमदार है इसका बस काम ही है कि नफरत फैलाना ये कभी तरक्याती कामों की तरफ ध्यान नहीं देगा ये जातिवाद करेगा उसकी जो नापाक कोशिश है कि मुसलमानों को घर से बेघर किया जाए इन शाह उसकी तमाम साजिशें को हम नाकाम करेंगे इसलिए हमने इस पक्ष में प्रवेश किया अगर शामिल हुए तो आगे की रणनीति क्या है आप जैसा कि हमने देखा कि तकरीबन सात महीने से हम लोग देख रहे थे कि शहर दुल्हिया में तरक्याती काम बिल्कुल बंद हो चुके थे न सिर्फ अकलियाती इलाकों में बल्कि पूरे शहर भर में जो विकास काम है जो तरक्याती काम है बंद हो चुके थे और सिर्फ जातिवाद को भड़काया जा रहा था और किसी भी वक्त शहर भर में फसाद कराने की जो साजिश चल रही थी उन तमाम साजिशों को नाकाम करने के लिए हमने राष्ट्रवादी अजीत पवार गढ़ में प्रवेश किया मी अनूप अग्रवाल च खच्चीकरण करने राष्ट्रवादी गेलो है पाप जरी आला तरी अनूप अग्रवाल चच्चीकरण करना त्यांनी सांगितलं का हा मुसलमानांना बेघर करणार आहे जर अतिक्रमण मध्ये असले तर त्यांचा पापही त्यांना वाचू शकणार नाही पाच कंदील साफ केलं बरं वाटतंय ना तुम्हाला पाच कंदील मोकळा झाला तर तर म्हणे अनुप अग्रवालने गरिबांच्या पोटावर पाय ठेवला पाच कंदील त्याचा बापचा बाप सा आला तरी मोकळा जाणार आहे मित्रांनो या शहराला आपल्याला अतिशय सुंदर शेअर करायचं रोजच्या चा ताज्या घडामोडींसाठी आवाज टीव्ही ला सबस्क्राईब करा आणि बेल ऐकॉन प्रेस करा